ये हमारे पास वीवो कंपनी का एडाप्टर आया हुआ था। चार्ज तो कर रहा था, ड्रॉप कर रहा था, कभी ले रहा था, छोड़ रहा था, मतलब लोड नहीं ले रहा था चार्जर। तो इसके जो कैपेसिटर थे उसमें प्रॉब्लम थी, तो हम कैपेसिटर वगैरह 2 कैपेसिटर लगे हुए हैं तो वो रिप्लेसमेंट करेंगे। इसमें 2 कैपेसिटर चेंज करेंगे। 47 यूएफ 47 यूएफ 400 वोल्ट ये कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये रिप्लेस किए हमने। अब बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चल रहा है।